अस्सलाम वालेकुम, मैं आसिम पठान आपका वेलकम करता हूं आपके चैनल अलीगढ़ बजीज एंड फिंचेस में। दोस्तों, आज मैं बात करूंगा बजीज पैरट की नस्ल के ऊपर। आपको एक एक करके बजीज पैरट दिखाऊंगा और उसके नाम बताऊंगा और उसकी पहचान बताऊंगा। तो दोस्तों, वीडियो साथ लास्ट तक बने रहिएगा। वैसे ये वीडियो काफ़ी लंबी हो जाएगी, इसलिए मैं ये 2 पार्ट में बनाऊँगा, यानी कि फर्स्ट पार्ट और सेकेंड पार्ट। तो चलें वीडियो शुरू करते हैं और आपको दिखाते हैं एक एक करके बजीज पकड़ के। दोस्तों, ये देखें, ये पहला बजी पकड़ा है मैंने, जो कि अल्बिनो कहलाता है। आप देखें, बिल्कुल वाइट होता है ये, इसमें किसी भी तरीके का कोई डॉट नहीं मिलेगा। ये बिल्कुल वाइट मिलेगा हर तरफ से, कहीं से भी चेक कर लीजिए इसको। इसकी जो आंखें मिलेंगी आपको रेड मिलेंगी और किसी किसी की ब्लैक मिलती हैं। जिसकी रेड आंखें होती हैं तो समझ लीजिएगा वो रेड आई अल्बिनो है, और जिसकी ब्लैक आई मिले उसको ब्लैक आई अल्बिनो भी बोलते हैं, और कुछ लोग ब्लैक आई स्प्लिट अल्बिनो भी बोलते हैं। दोस्तों, ये जो मैंने पीस पकड़ा है ये डोमिनेंट पाइट कहलाता है। डोमिनेंट पाइट का मतलब ये होता है कि दूसरे पक्षियों के मुकाबले थोड़ा सा अलग दिखना। तो दोस्तों, ये जो पाइट कहलाता है, इसमें देखें आप कई तरीके के इसके अंदर डार्क फैक्टर के कलर हैं, जैसे कि ब्लू है, वाइट है, आप देखें पेट की तरफ से। इसके अलावा फेदर देखें, फेदर एक तरफ से देखेंगे तो बिल्कुल वाइट मिलेंगे, और बीच में देखें ब्लैक ब्लैक स्पॉट है काफ़ी सारे, ये धारियाँ बन रही हैं बीच में, और साइडों के पर जो हैं बिल्कुल वाइट है। तो ये जो कहलाता है डोमिनेंट पाइट कहलाता है। दोस्तों, बहुत सी जगह पर इसको ब्लू एंड वाइट पाइट भी कहा जाता है। तो ये भी बहुत एक अट्रैक्टिव बर्ड है, माशाल्लाह बहुत ही देखने में खूबसूरत लगता है, और इसका साइज़ भी देखें आप, बहुत ही ज़बरदस्त साइज़ है। असल में दोस्तों, घर के जो पट्ठे होते हैं उनका साइज़ ऐसे ही निकल कर आता है। ये मेरे घर का ही पट्ठा है, और ये इसकी उम्र अभी 4 महीने हो चुकी है। ये मेरा सेकंड क्लच का बच्चा था। इसके अलावा दोस्तों, इसकी कमर पर मार्किंग देखें, जो मार्किंग जो आ रही है ना फेदर से हटकर, बिल्कुल फेदर तो वाइट है, इसके अलावा जो मार्किंग जो बीच में आ रही है, इसकी वजह से ये डोमिनेंट पाइट की गिनती में आता है। दोस्तों, देख सकते हैं ये मैंने लुटिनो पकड़ा है, ये लुटिनो रेड आई है। आप देखें इसकी बॉडी येलो है। अभी मैंने आपको दिखाया था इससे पहले कि एक वाइट कलर का दिखाया था जिसकी पूरी बॉडी वाइट थी। ये मैं आपको येलो दिखा रहा हूँ, इसकी पूरी बॉडी आपको येलो मिलेगी। इस पर किसी भी तरीके का दूसरा कलर नहीं होगा, कोई दूसरा स्पॉट नहीं होगा। ये पूरी बॉडी आप इसको कहीं से भी देखेंगे, सारे फेदर आपको इसके येलो मिलेंगे। ये देखें आप। तो दोस्तों, ये भी बहुत अच्छा लगता है बजीज पैरट। दोस्तों, इसमें भी 2 तरीके के लुटिनो होते हैं। एक होता है लुटिनो रेड आई जो मेरे हाथ में है, इसके अलावा दूसरा होता है लुटिनो ब्लैक आई, जिसको लुटिनो ब्लैक आई स्प्लिट भी बोलते हैं। दोस्तों, ये पीस आप देखें, दोस्तों ये कोबाल्ट पाइट कहलाता है। इसमें वाइट पाइट भी होते हैं, येलो पाइट भी होते हैं, ग्रीन पाइट भी होते हैं, और ब्लू पाइट भी होते हैं, और इसी तरीके से ऑलिव पाइट भी होते हैं। तो मैं आपको सब दिखाऊंगा। दोस्तों, ये कोबाल्ट पाइट कहलाता है। इसकी मैं पहचान और बताता हूँ आपको। फेदर पे जो स्पॉट हैं देखें आप, दूर दूर स्पॉट हैं ब्लैक कलर के, ये पास पास नहीं है। अगर पास पास होते और ब्लैक ब्लैक ज़्यादा होता तो ये वाइल्ड कहलाता, लेकिन ये पाइट कहलाएगा। पाइट इसलिए कहला रहा है क्योंकि इसके अंदर जो ब्लैक स्पॉट हैं वो थोड़े चौड़े हैं और दूर दूर हैं, गैप के साथ है। दोस्तों, ये देखें, ये क्रीमिनो बजी कहलाता है। जैसे कि मैंने आपको एक लब्बर्ड दिखाया था अपनी पुरानी वीडियो में, उसमें मैंने आपको क्रीमिनो लब्बर्ड दिखाया था, उसी तरीके दोस्तों ये क्रीमिनो बजी है। सेम वही कलर है, बस थोड़ा नस्ल का फ़र्क है। ये बजी है और वो लब्बर्ड था। तो आप देखें, इसकी बॉडी जो है क्रीम कलर की है, और आंखें भी इसकी देखें रेड हैं। दोस्तों, देखें माशाल्लाह हमारी कॉलोनी के अंदर आपको A1 क्वालिटी के बर्ड देखने को मिलेंगे। जैसे कि आप देखें, ये कोई मोशन नहीं लगा हुआ बर्ड को, आंखें भी बिल्कुल एकदम खुली हुई हैं, एकदम बिल्कुल साफ़ हैं, और बाकी आप बॉडी देखें माशाल्लाह बिल्कुल बच्चा है ये अभी। दोस्तों, ये जो पीस पकड़ा है ये कहलाता है ब्लू पाइड। आप देखें, इसकी बॉडी ब्लू कलर की है, और इसके फेदर पर ब्लैक ब्लैक स्पॉट है। ये देख रहे हैं, सामने से बॉडी इसकी क्लियर है ब्लू कलर में, और फेदर देखें, फेदर पे ब्लैक ब्लैक स्पॉट हैं ये, और साथ में ब्लू ब्लू स्पॉट भी हैं, और यही पहचान होती है ब्लू पाइट की। तो ये देखें, ये ब्लू पाइट की गिनती में आता है। दोस्तों, ये जो पैरट है ये ऑलिव स्पेंगल है। आप देखें, इसके फेदर की उसकी जो पहचान होती है वो बारीक बारीक ब्लैक ब्लैक धारियाँ बनी होती हैं, और इस बॉडी देखें, ये ऑलिव कलर की बॉडी है। इसके फेदर दिखाता हूँ आपको, ये देखें बारीक बारीक धारियाँ हैं ब्लैक ब्लैक। तो इस तरीके की जो धारियाँ होती हैं वो सिर्फ स्पेंगल पर होती हैं। देखें दोस्तों, उसको बहुत करीब से दिखाता हूँ। और इसके अलावा दोस्तों, इसके जो फेदर सामने के देखें पेट के पास, ये सब ऑलिव कलर में है, ये ऑलिव कलर कहलाता है।
तो मेरे हाथ में एक नर है ये, और आइज इसकी ब्लैक हैं। अब दोस्तों ये जो बजीज पैरेट है मेरे हाथ में, आप देखें ये वॉयलेट पाइड है, ये वॉयलेट कलर का इसका कलर है। ये देखें बहुत ज़बरदस्त कलर है इसका, ये वॉयलेट कलर कहलाता है। ये डार्क में होता है। दोस्तों ये वॉयलेट सिंगल फैक्टर है मेरे हाथ में, मैं आपको वॉयलेट डबल फैक्टर भी दिखाऊंगा। और दोस्तों पाइड की पहचान मैंने आपको बताई थी, ये जो ब्लैक स्पॉट होंगे वो थोड़ा दूर दूर होंगे और बीच में कलर इसकी बॉडी जैसा होगा। तो देखें ये पूरी बॉडी इसकी वॉयलेट कलर की है और जो ब्लैक स्पॉट है वो दूर दूर है और गोल गोल स्पॉट होते हैं। पाइड की पहचान ये होती है कि स्पॉट जो होते हैं वो गोल गोल होते हैं। तो दोस्तों ये मैंने आपको दिखा दिया वॉयलेट पाइड, मैं आपको इंशाल्लाह वॉयलेट डबल फैक्टर पाइड भी दिखाऊंगा। दोस्तों मैं आपको दिखाता हूँ, ये फैलो का पीस है। ये आप देख रहे हैं इसकी जो आंखें हैं वो लाल हैं और इसकी जो फैदर पे जो डिज़ाइन है देखें बिल्कुल प्लेन नहीं मिलेगा, जैसे कि एल्बिनो और लुटिनो की जो बॉडी होती है प्लेन होती है और उसकी लाल आंखें होती हैं, लेकिन इसमें जो लाल आंखें होगी और लाल आंखों के साथ इस तरीके के फैदर पर डिज़ाइन होंगे, तो आप समझ लीजिएगा कि ये फैलो है। ये देखें ये जो डिज़ाइन है, डिज़ाइन से आप समझ जाइए, डिज़ाइन बने हुए हैं इसकी परों पर। दोस्तों ये पीस देखें, ये स्पेंगल का पीस है। दोस्तों इससे पहले मैंने आपको ऑलिव स्पेंगल दिखाया था, ये दूसरा कलर है, इसको लेमन स्पेंगल बोलते हैं। तो आप देखें इस पर भी बारीक बारीक धारी बनी हुई है और ये भी एक अच्छा बजीर कहलाता है, अच्छा कलर है ये भी। दोस्तों देखें इसकी हेल्थ भी अच्छी है और साइज भी अच्छा है इसका। को इसको उल्टा करके दिखाता हूँ, इसकी कमर के देखें आप, इसके बाजू पे जो डिज़ाइन बना हुआ है इसीलिए इसको स्पेंगल बोला जाता है। दोस्तों ये ब्लैक धारियाँ जो आपको नज़र आ रही हैं, बस इसकी यही पहचान होती है स्पेंगल कहलाने के लिए। और दोस्तों स्पेंगल के बहुत सारे कलर होते हैं, ब्लू भी होता है, स्काई ब्लू भी होता है, वाइट में भी होता है। मेरे पास वाइट के बच्चे निकले हुए हैं मटकियों में, वो इंशाल्लाह मैं आपको दिखाऊंगा। दोस्तों ये जो मेरे हाथ में पीस है ये ग्रे विंग डाइल्यूट की गिनती में आता है। स्काई ब्लू इसकी बॉडी है और विंग देखें इसके विंग आपको एकदम ग्रे नज़र आ रहे होंगे, ये बिल्कुल बॉडी से हटकर हैं और इसमें किसी भी तरीके का कोई ब्लैक स्पॉट नज़र नहीं आएगा। आप देखें इसके हेड पर भी कोई मार्किंग नहीं है और हेड जो है इसका लाइट ग्रे कलर का है और बॉडी देखें आप, बॉडी इसकी स्काई ब्लू है और इसके फैदर पर ब्लैक कलर की कोई भी मार्किंग नहीं है, तो इसलिए इसको डाइल्यूट बोला जाएगा। दोस्तों ये आप देखें ये रेनबो बजी कहलाता है, ये भी बहुत छोटा है, बस अभी खुद ही खाना सीखा है, लेकिन अभी इसका साइज़ ग्रो नहीं हुआ है। वो अभी 15 से 20 दिन में ये बहुत बड़ा हो जाएगा इंशाल्लाह, बहुत अच्छा साइज़ हो जाएगा इस बजी पैरट का। और इसका जो हेड है वो आगे से बिल्कुल येलो हो जाएगा, डार्क येलो, ये आप देख रहे हैं यहाँ से येलो हो जाएगा ये। दोस्तों ये बजरी पैरट भी रेनबो की लिस्ट में आता है और ये भी अभी बहुत छोटा है, अभी सेल्फ हो चुका है, इसका साइज़ भी अभी ग्रो करेगा। फैदर का कलर देखें इसका आप, कितना लाजवाब कलर है। दोस्तों बहुत ही खूबसूरत बजरी कहलाता है ये। इसका हेड देखें, हेड इसका येलो कलर का मिलेगा और बॉडी इसकी नीचे से स्काई ब्लू कलर की है। तो ये इतना ज़्यादा प्योर क्वालिटी का रेनबो नहीं है, लेकिन ये फिर भी रेनबो की लिस्ट में आता है। ये भी दोस्तों बच्चा है, अभी 40 दिन का है अभी ये, अभी इसको भी बड़े होने में करीब 15 से 20 दिन और लगेंगे। दोस्तों ये जो पीस है ये लाइट ग्रीन क्लियर पाइड कहलाता है। क्लियर पाइड दोस्तों इसलिए कहलाता है क्योंकि इसकी जो विंग है इस पर देखें मार्किंग बहुत लाइट होती है, इसलिए इसको क्लियर पाइड कहा जाता है। और कुछ लोग इसको रेनबो बजी भी बोलते हैं और रेनबो बजी की लिस्ट में भी कुछ लोग इसको मानते हैं। और दोस्तों कुछ लोग इसको लाइट ग्रीन स्पेंगल भी बोलते हैं। आप देखें ये स्पेंगल वाले इसके मार्किंग भी हो रही है, तो तरह तरह की जगह पर तरह तरह नाम से पुकारा जाता है। दोस्तों किसी भी जगह पर किसी भी नाम से पुकारा जाए वो एक अलग बात है, लेकिन बात देखने वाली ये है कि इसका कलर बहुत शानदार है और बहुत ही जानदार बजी लगता है देखने में ये। अब दोस्तों ये देखें ये है वाइल्ड बजरी, यानी कि इसी बजरी से सारी नस्ल बनती है बजरी पैरट की। वाइल्ड में अगर ऑस्ट्रेलिया में देखा जाए तो आपको इस तरीके के बजरी देखने को मिलेंगे, तो ये वाइल्ड बजरी कहलाता है, ग्रीन कलर का होता है ये। दोस्तों देखें सामने से बॉडी इसकी बिल्कुल ग्रीन है और ये वाइल्ड बजरी कहलाता है। आप देखें इसके मैं फैदर दिखाता हूँ, ये जो है ना ये ब्लैक और येलो कलर के इसके फैदर होते हैं। इस तरीके का जो बजरी होता है वो वाइल्ड बजरी कहलाता है और साइज में भी ये और बजरी के मुकाबले अच्छा होता है। दोस्तों आप ये देखें ये येलो पाइड है
और ये बहुत अच्छे साइज का पाइट होता है येलो कलर में। सबसे अच्छा साइज इसी तरीके के पाइट का निकलता है। इतना रेड आई का साइज नहीं होगा जितना इसका साइज होता है। ये देखें दोस्तों, एक पीस और दिखाता हूँ। देखें दोस्तों, ये फैलो का बच्चा है, यानी कि जो है ये अभी बच्चा है और ये फैलो है। फैलो की पहचान मैं आप बता चुका हूँ, डॉट डॉट होते हैं इसके फैदर पे और आंखें इसकी लाल होती हैं, तो ये फैलो कहलाता है। दोस्तों ये ग्रे विंग फैलो कहलाता है। तो इस तरीके के कलर में बहुत सारे तरीके के फैलो होते हैं, जैसे कि लाइट ब्लू में भी फैलो होता है और ग्रे कलर में भी फैलो होता है। बहुत सारे कलर होते हैं फैलो के। दोस्तों मेरे पास भी फैलो के बहुत सारे कलर हैं, तो मैं सारे कलर एक साथ नहीं दिखा सकता। दोस्तों ये लाइट ग्रीन फैक्टर में ये पाइट की नस्ल है। ये भी बहुत अच्छी बजरी कहलाती है। इसका साइज देखें, साइज भी बहुत अच्छा होता है इसका। और इसके जो फैदर्स होते हैं फ्लाइंग फैदर पे डॉट बने होते हैं, तो ये भी बहुत अच्छे पाइट में आता है। दोस्तों इस टाइम वीडियो में कॉलोनी के अंदर बैठकर ही बना रहा हूँ, ताकि बर्ड अगर हाथ से निकल भी जाएगा तो कॉलोनी के अंदर रह जाएगा। दोस्तों ज़्यादातर इस कलर में मैंने फीमेल निकलती हुई देखी है। इस कलर की मैंने मोस्टली फीमेल देखी है अपने पास। दोस्तों ये डीएफ वॉयलेट वाइल्ड बजी है। ये आप देखें, ये इसका जो फैदर्स हैं वो डार्क ब्लू कलर के हैं और ऊपर के जो फैदर हैं ये सेम वैसे ही हैं जैसे कि मैंने आपको वाइल्ड ग्रीन बजरी दिखाया था। तो ये भी वाइल्ड में आते हैं, लेकिन ये डीएफ वॉयलेट है। दोस्तों जितने कलर मैंने आपको दिखाए हैं ये कॉमन कलर हैं जो मिल जाते हैं हर किसी के यहाँ। अगर मैं आपको एक अलग तरीके से वीडियो बनाने के दिखाऊं, जितने भी बजिस पैरट की नस्ल होती हैं, कलर होते हैं, फुल डिटेल के साथ अगर मैं बनाऊंगा तो भाई ये समझ लीजिए कि वीडियो का कभी एंड ही नहीं होगा। वीडियो चलती रहेगी, कई महीने में जाके वीडियो ख़त्म होगी। तो इतने सारे कलर होते हैं बजिस पैरट के अंदर। दोस्तों ये आ गया है ऑलिव वाइल्ड। ये ऑलिव कलर कहलाता है और ये वाइल्ड बजरी है। मैं आपको दिखाता हूँ इसको। या फैदर देखें, ये फैदर वैसी हैं जैसे कि मैंने अभी पिछला पैरट दिखाया था आपको ब्लू कलर में, जो वॉयलेट कलर का था। इसके अलावा ग्रीन कलर का दिखाया था, लेकिन ये जो है ये ऑलिव कलर में आता है। ये ऑलिव वाइल्ड है। इसका साइज़ भी बहुत ज़बरदस्त है। वैसे आपको मोस्टली साइज़ मेरे यहाँ सब परिंदों के अच्छे ही देखने को मिले होंगे। दोस्तों इस तरीके की जो मार्किंग होती है वो वाइल्ड बजीज में होती है। इस कलर में कोई भी मार्किंग हो तो समझ लिया कि वो वाइल्ड बजी है। दोस्तों ये है वाइट विंग स्काई ब्लू डाइल्यूट बजी। ठीक है, ये जो है इस पे देखिए ब्लैक कलर का कोई भी इस पे मार्किंग नहीं है। जो भी मार्किंग है वो इसी के कलर की मार्किंग है। जो उसकी बॉडी का कलर है वही इसके फैदर का कलर है, यानी कि इसके अंदर कुल 2 कलर हैं, वाइट और स्काई ब्लू। देखें आप, इसमें किसी भी तरीके का कोई भी दूसरा तीसरा मार्किंग नहीं है इन 2 कलर के अलावा, वाइट और स्काई ब्लू के अलावा। तो इन दोनों कलर की वजह से ये डाइल्यूट बजी कहलाएगा। ठीक है, अगर इस पर ब्लैक ब्लैक स्पॉट होते कहीं पर तो यही बजी जो है ना पाइट कहलाता। तो पाइट वो इसलिए नहीं कहला रहा क्योंकि इस पर कोई भी ब्लैक मार्किंग नहीं है। दोस्तों ये भी बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव बजी है। आप देखें खूबसूरती देखें इसकी, ये भी बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव बजी में आता है। दोस्तों पिछला बर्ड मैंने आपको दिखाया था स्काई ब्लू और वाइट कलर में। ये आप देखें, ये भी स्काई ब्लू और वाइट है, लेकिन इसके साथ साथ आप देखें इसकी कमर पे जो मार्किंग है, ये देखें आप, ये ब्लैक कलर की मार्किंग है। तो इस मार्किंग की वजह से ये कहलाएगा स्काई ब्लू वाइट विंग पाइड। और दोस्तों इसकी आंखें भी जो होती हैं वो ब्लैक कलर की होती हैं। और ये जो है मेरे हाथ में इस टाइम ये फीमेल है और ये 2 बार ब्रीड कर चुकी है मेरे पास। अब तीसरी बार ब्रीडिंग की तैयारी है। दोस्तों ये जो मेरे हाथ में है, इसकी जो बॉडी होती है वो लाइट ग्रीन होती है और जो उसके फैदर पे जो मार्किंग होती है वो बहुत ही ज़्यादा लाइट स्पेंगल वाली मार्किंग होती है। इसलिए दोस्तों इसको हम पाइड नहीं बोलेंगे, इसको हम लाइट ग्रीन स्पेंगल बोलेंगे, क्योंकि स्पेंगल वाली मार्किंग इतनी ज़्यादा डार्क नहीं है, लेकिन लाइट मार्किंग है। दोस्तों अगर स्पेंगल मार्किंग बहुत ज़्यादा डार्क हो और बहुत ज़्यादा बारीक हो तो वो बर्ड बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है और उसका प्राइस भी बढ़ जाता है। दोस्तों ये जो मैंने बजरी पकड़ा है ये डाइल्यूट बजरी कहलाता है। ये आप देखें, इस पे जो मार्किंग है वो 2 ही तरीके की हैं। जो बॉडी का कलर है उसी कलर की इस पे मार्किंग बनी हुई है, यानी कि फैदर जो है वो येलो कलर के हैं और मार्किंग जो है वो बॉडी वाली है। तो इसीलिए इसको डाइल्यूट बजी कहा जाता है, यानी कि 2 ही कलर का ये बजी होता है, 2 ही कलर इसके अंदर हैं। मार्किंग जो है वो इसकी बॉडी वाली मार्किंग है, तो इसलिए इसको डाइल्यूट बोला जाएगा। अगर इस पर जो मार्किंग है वो ब्लैक ब्लैक स्पॉट होते तो ये पाइट कहलाता। तो इस पर पाइट नहीं बोलेंगे, इसको हम डाइल्यूट बोलेंगे। दोस्तों मेरे पास नॉर्मल बजीज का बहुत बड़ा कलेक्शन है। हर तरीके के कलर मेरे पास इस टाइम अवेलेबल हैं जो मैं आपको दिखा रहा हूँ, और बहुत ज़्यादा मुझे प्यार है इन बजीज पैरट से। दोस्तों आगे चल के आपको हम नॉर्मल बजीज के अलावा हेलीकॉप्टर और एग्जीबिशन बजीज के बारे में भी सिखाएंगे।
दोस्तों ये आ गया प्योर स्पेंगल। ये आप देखें बॉडी इसकी ग्रीन है, इसके अलावा विंग देखें, विंग इसके येलो हैं और येलो विंग के ऊपर ये जो मार्किंग है ये स्पेंगल वाली मार्किंग है। जैसे कि मैं पहले भी आपको एक स्पेंगल का पीस दिखाया था, ये भी स्पेंगल है, ठीक है, ये भी स्पेंगल कहलाएगा। दोस्तों स्पेंगल की जो आइज़ होती हैं वो ब्लैक होती हैं और आप देखें ये मेरे हाथ में जो है ये एक मेल बजरी है, मेल स्पेंगल बोलेंगे इसको। और इसके हेड पे भी देखें इसी कलर का कलर है, बहुत लाइट इस पे धारियाँ बन रही हैं। और इसके अलावा जो विंग है इसके येलो कलर के विंग पर स्पेंगल मार्किंग है। दोस्तों मेरे पास जो ये है येलो विंग ग्रीन पाइड। ये आप देखें इसकी बॉडी ग्रीन है और विंग इसके येलो कलर के हैं और देखें इसकी टेल भी येलो है, इसका हेड भी येलो है। आगे सामने से देखेंगे आप देखें ये ग्रीन है पूरा, हल्की सी मार्किंग भी इस पर येलो आ रही है बीच में। तो ये जो है ग्रीन पाइड कहलाएगा, यानी कि ग्रीन एंड येलो पाइड, जिसको हम डोमिनेंट पाइड भी बोलेंगे। ये डोमिनेंट पाइड की गिनती में आता है। आप देखें इस पर जो मार्किंग है वो ब्लैक बीच में है, इसके अलावा विंग इसके येलो हैं, बॉडी इसकी ग्रीन है। तो ये भी बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव है, ये डोमिनेंट पाइड की गिनती में आता है। दोस्तों इसको रिसेसिव पाइड बोलते हैं और ये इसको कुछ लोग क्रिमिनो पाइड भी बोलते हैं और दोस्तों कुछ लोग इसको क्लियर कट पाइड भी बोलते हैं, ठीक है। इसकी जो विंग है इस पर ज़्यादा मार्किंग नहीं होती है, बहुत रेयर मार्किंग है। आप देखें 1-2 मार्किंग है बस लास्ट के कॉर्नर पर ब्लैक वाली, इसके अलावा विंग इसके बिल्कुल क्लियर है। इसको इसलिए क्लियर पाइड भी बोलते हैं। इसका कलर क्रीम है तो क्रीमिनो पाइड भी बोलते हैं और रिसेसिव पाइड भी बोलते हैं, यानी कि 2 जीन से बना हुआ कलर। इसके अलावा दोस्तों ये डोमिनेंट पाइड की गिनती में तो आता ही है। दोस्तों मेरे जो हाथ में ये मेल नज़र आ रहा है ये है ग्रीन पाइड। ये आप देखें ये जो डिज़ाइन है, मार्किंग जो है ये पाइड वाली मार्किंग है। बॉडी इसकी ग्रीन कलर की है, हेड इसका येलो कलर का है, तो ये कहलाएगा ग्रीन पाइड। ये नॉर्मल ग्रीन पाइड है। दोस्तों इस वाले पार्ट में बस इतना ही, अगला पार्ट फिर लाएंगे, उसमें नए कलर दिखाएंगे। तब तक के लिए अपना ख्याल रखें, अपने परिंदों का ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।